नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक फ़ोन आया है Realme 1 का, जिसमें प्रॉब्लम है कि चार्जिंग का एरर है। ये मैंने चार्ज में लगा दिया, मोबाइल को चार्ज में लगाया और इसका प्रॉब्लम देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रहा है। ये चार्ज लिया, ये देखिए दोस्तों, यही प्रॉब्लम है इसका। कोशिश करते हैं इसका जो चार्जिंग का एरर है, इसके लिए मैंने इसका चार्जिंग कनेक्टर को चेंज कर दिया, बैटरी कनेक्टर को क्लीन कर चुका हूँ, वाली बैटरी कनेक्टर को भी क्लीन कर लिया, लेकिन प्रॉब्लम अभी भी सेम है, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। जनरली ये प्रॉब्लम बैटरी कनेक्टर या तो बोर्ड के ऊपर जो बैटरी कनेक्टर है ये इसमें ये प्रॉब्लम होता है, या तो फिर ये प्रॉब्लम होता है, या तो बैटरी का इशू हो सकता है या फ्लैक्स का इशू हो सकता है। तो मुझे डाउट हो रहा है कि इस बैटरी के में ही कोई प्रॉब्लम है। तो चलिए बैटरी के फ्लैक्स को बढ़िया से अच्छी तरह से चेक कर लेता हूँ कि हो सकता है बैटरी कनेक्टर का फ्लैक्स में कुछ प्रॉब्लम हो। इसे ध्यान से देख रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे कुछ कटा हुआ सा दिख रहा है। मैं आपको भी दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों देखिए, शायद ये लाइन इसका ब्रेक है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ कटा हुआ मुझे दिख रहा है। एक चार्जिंग लेकर आते हैं 0.9 लेकर आते। तो दोस्तों देखिए, हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। जो एरर आ रहा था, चार्ज नहीं ले रहा था, वो चार्जिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो आपके साथ भी इस तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो आप भी ऐसे एक जंपर मार के बैटरी कनेक्टर एरर का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू।